वालेकुम फ्रेंड्स। तो आज हम आप लोगों के साथ एक नुस्खा शेयर करने जा रही हूँ जो हमारी दादी नानी लोग प्रयोग करती थी। तो ये मैंने अदरक को धुल के और काट के बारीक बारीक पीस लिया है। ये देखिए, इसका पेस्ट बना लिया है। और ये गुड़ है, ये है पिपरी और ये घी है। तो गुड़ को पहले हम तोड़ लेते हैं छोटे छोटे टुकड़ों। गुड़ को हमने तोड़ के तैयार कर लिया है। अब इस कढ़ाई में हम घी डाल देते हैं और गैस पे चढ़ा देते हैं। ये अदरक हमारी 50 ग्राम है, तो इसको हम इसमें डाल के थोड़ी देर भूनेंगे। इसके साथ में थोड़ी सी पक गई है, लेकिन इसका कलर भी चेंज हो गया है। अब हम इसमें ये गुड़ डाल देंगे। इसको एक बार बना के स्टोर कर लें तो आप ज़्यादा दिन तक खा सकते हैं। और इससे कितनी भी पुरानी खांसी हो या कफ जमा है वो सब निकल जाता है। और अदरक हमने बराबर बराबर मात्रा में ली है। और ये पिपरी हमारी 2 चम्मच है, पिसा हुआ पाउडर है। इसको मैंने पहले से तैयार करके रख लिया था। अब इसको भी इसी में हम मिक्स कर देंगे और 1-2 मिनट और पका लेते हैं। बस ये पक गई। टाइम नहीं लगता है बनाने में और ये बहुत ही हार्ड चीज़ है। इसमें इतनी अच्छी खुशबू आती है कि सभी लोग इसको पसंद भी करेंगे। और सर्दियों में तो खासकर सभी को खाना चाहिए क्योंकि ठंडी होती है और इसकी तासीर गर्म होती है, तो इसको खाने से फायदा ही मिलेगा हमको। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बनके तैयार हो चुकी है। अब इसको ठंडा करके किसी भी डब्बे में स्टोर कर सकते हैं। और इसको 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम को खा लेने से हमारी पुरानी से पुरानी खांसी और बलगम जो है निकल जाता है। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर करना। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लेना। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। थैंक यू।